شاہست حسین، بادشاہست حسین، دینست حسین، دین پناہست حسین، سردار نداد دسترست یزید، حقا کی بنا الہست حسین۔ 72 شہدائے کربلا کے شبیہ تابوت کی زیارت کرنے والوں، ہماری ماں بہنوں سب سلامت رہو۔ خصوصاً یہ کمیٹی جس کے ذریعے یہ اہتمام کیا گیا ہے، ان کے حوصلوں کو بلند رکھے، انہیں سلامت رکھے، طاقت دے بازوؤں میں، جذبہ حسینی میں اضافہ کرے۔ قبل اس کے کہ تقریر شروع ہو، آپ سے گزارش ہے کہ اس کے بانی جناب نصیر الحسن خان مرحوم ہو چکے ہیں، پر سال تک ہمارے ساتھ ساتھ تھے، لہذا ضروری ہے کہ انہیں ایک سورہ فاتحہ سے یاد کیا جائے۔ خواجہ آج میری منی جس چین کی یہ ربائی جو زبان زد ہے، انہوں نے حسین کی عظمت اور کیا معرفت حاصل ہے، دیکھیے کیا احتیاط رکھا ہے انہوں نے کہ جس مصرعے میں حسین کا نام ہے اس مصرعے میں یزید کا نام نہیں، اور جس میں یزید کا نام ہے اس میں حسین کا نام نہیں۔ کیوں؟ کہ نجاست اور طہارت ایک ساتھ نہیں رہ سکتی، نجاست اور طہارت ایک ساتھ نہیں رہ سکتی۔ یہ حسین کی عظمت کا اعلان ہو رہا ہے، اور آج اسلام مر چکا تھا، حقا کی بنا لا الہست حسین، حسین نے بنیاد رکھی ہے سر نو، وہ اسلام جو محمد نے پھیلایا تھا کربلا آتے آتے اس نے تب توڑ دیا تھا۔ اگر آج حسین کی قربانی نہ ہوتی تو اسلام نہ ہوتا، یہ حسین کا صدقہ ہے۔ جب اسلام نہ ہوتا تو کسی نبی کا نام بھی نہ ہوتا، کوئی نہیں جانتا کہ آدم کی صفت کیا تھی، ابراہیم کی خلت کیا تھی، ایوب کا صبر کیا تھا، کو موسیٰ کی حبت کیا تھی، عیسیٰ کا زہد کیا تھا، یوسف کیا تھا، مگر یہ کربلا ہے کربلا، اس نے اپنے دامن میں تمام انبیاء کے کارناموں محنتوں کو سمیٹ کر کے اس کی زندگی عطا کر دی ہے، ورنہ سب تاریخ جو تھے وہ حوادث کے ہوا بہ جاتے اور کسی کو پتہ نہ چلتا۔ ایک حسین کی قربانی نے سب کو زندہ رکھا ہے، اسی لیے حسین سب ہر نبی کے وارث ہے۔ یوں ہی نہیں کہا جاتا ہے یا السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ، سب کے وارث ہیں، سب کو زندگی دی ہے، سب کے کارناموں کو زندہ رکھا ہے ایک حسین کی قربانی نے، اور صبح قیامت تک یہ زندہ رکھے گا۔ حسین کی قربانی، حسین کی شہادت ایک نہ فرقے کے لیے تھی، نہ ایک جماعت کے لیے تھی، نہ ایک قوم، نہ ایک ملت، نہ ایک وطن، نہ ایک مذہب کے لیے تھی۔ حسین کی قربانی بین الاقوامی قربانی تھی۔ یہی وجہ ہے کہ حسین سب کے ہیں، سب حسین کے ہیں۔ کسی بھی ذات کا رہنے والا انسان، کسی بھی ملک کا رہنے والا انسان، مذہب کا، مگر وہ حسین کے آگے اپنا سر عقیدت کو خم کرتا ہے، اسے حسین سے کچھ ملا ہے۔ نقش ننڈیلا کیا کہتا ہے کہ 20 سال تک میں جیل میں تھا تو میں نے سوچا کہ اب حکومت کے آگے سٹ ایک دو بات مان لوں، مگر جب میری نظر ایک بیک حسین پر پڑی ہے تو میں نے ارادے کو بدل دیا، اور جو میں چاہتا تھا وہی کر کے رہا۔ گاندھی جی نے کہا تھا کہ اگر 72 افراد ہمیں مل جائیں تو 24 گھنٹے میں ہم یہ آزادی حاصل کر لیں۔ یہ ہے حسینیت۔ ہر قوم نے حسین سے سبق لیا ہے، حسین نے سب کو کچھ نہ کچھ دیا ہے، جس نے جو مانگا حسین نے اسے دیا۔ فرض اتنا ہے، اگر حر بن کے آؤ گے تو جنت ملے گی، راہب بن کے آؤ گے تو اولاد ملے گی، فطر بن کے آؤ گے تو بالوں پر مل جائے گا۔ حسین کے ساتھ آؤ، خلوص سے سر جھکاؤ، دیکھو حسین کیا کیا چاہتا کر رہے ہیں۔ آج کروڑوں کا مجمع اربعین میں پہنچا،
क्या ये सिर्फ शिया हजरात थे? नहीं, उसमें गैर मुस्लिम लोग भी गए हैं और उन्होंने जाके अपना किया है। गैर मुस्लिम लोग भी जाते हैं, सिर्फ हम नहीं जाते हैं, क्योंकि हुसैन हैं, हुसैन से अकीदत रखने वाले हैं, हुसैन ने उसको सब कुछ सीखा है। जब इंसान मायूसी के अंधेरे में चला जाता है, गुम हो जाता है, कुछ नज़र नहीं आता, तो उसे उम्मीद की एक किरण मालूम होती है, वो किरण का नाम है हुसैन। हुसैन बढ़ के उसे सहारा देते हैं। एक दिन में हुसैन ने तमाम इंसानी मसाइल को हल कर दिया। एक दिन में हुसैन ने बता दिया कि ज़िंदगी क्या है, मौत क्या है, किस तरह जीना चाहिए, किस तरह मरना चाहिए। ये हुसैन हैं जिनसे सवाल बैत उठ रहा है। वह इस्लाम जो रसूल ने हिजरत करके बचाया, पत्थर खाए, महसूब हुए, दादान मुबारक शहीद हुआ, उसके बाद वो इस्लाम आते आते किस मोड़ पर आ गया है कि अब इस्लाम खुद रो रहा है, अब इस्लाम खुद फरियाद कर रहा है कि है कोई जो मेरी मदद करे, है जो कोई मेरी इमदाद करे, है जो कोई मुझे बचा ले यजीद जुल्म से। वो सब कुछ चीज़ें राइज हो गई इस्लाम में जो कुछ शरीयत में हराम थी। और इतनी बड़ी दुनिया में हर मुसलमान खामोश, किसी की हिम्मत नहीं है कि यजीद के सामने ज़बान खोल दे। और हुसैन सब देख रहे हैं, बस इधर सवाल बैत करना था, उधर हुसैन ने सवाल बैत ठुकराया। पूरी दुनिया बैत कर चुकी थी, एक हुसैन अगर बैत ना कर रही तो क्या था। मगर यजीद समझता था, जब यजीद हुसैन की अहमत समझ रहा कीमत, कि दुनिया बैत ना करे, अगर हुसैन बैत कर ले भाई मेरे लिए काफ़ी है, तो क्या हुसैन अपने को नहीं पहचानते थे? क्या हुसैन अपने को नहीं जानते थे? हुसैन जिनके पहलू में अली का धड़कता दिल है, जिसके कानों में मोहम्मद की अजान, जिसके दहन में रसूल की बोलती जबान, जिसके रगों में फातिमा का शीर है, इस्लाम का तन्हा और वारिस हुसैन कैसे यजीद की बैत करता? अब ये नहीं हो सकता, इस्लाम तो मुतमइन है, अभी तेरा मसीहा हुसैन जिंदा है, अभी तेरा वारिस हुसैन जिंदा है, अभी तेरा मददगार हुसैन जिंदा है, तुझे क्या चाहिए बोल। तेरी जवानी के लिए अली अकबर का शबाब कुर्बान, तेरे बाजुओं को कवि करने के लिए अब्बास के शान कलम होंगे, तेरे हुस्न जमाल के लिए कासिम का लाशा पामाल होगा, तेरी सुर्ख रोई के लिए अली असगर गले पर तीर खाएंगे, तेरी आज़ादी के लिए असी सईद सज्जाद असीर होंगे, तेरे पर्दे के लिए ज़ैनब उम्म कुलसूम की रज़ा दी जाएगी। सब कुछ हुसैन ने, अली अकबर का कलेजा, अब्बास का बाजू, अली असगर का गला, कासिम का हुस्न जमाल, सकीना की यतीमी, असईद सज्जाद की असीरी, ज़ैनब की बेरदाई हुसैन के सामने थी। मगर इस्लाम से वादा करते हुए हुसैन इस्लाम के नहीं बाजुओं को पकड़ करके मदीने से ला रहे हैं करबला की तरफ, उसे ज़िंदगी देने के लिए करबला ला रहे हैं हुसैन। हुसैन ने सबसे पहले मौसिब याद रखिए, जब हुसैन ने इनकार बैत किया होगा तो 28 रजब से दरबार शाम तक का पूरा हुसैन ने आंखों से जायज़ा लिया होगा, तब हुसैन इनकार बैत कर रहे हैं। हुसैन समझ रहे थे कि एक इनकार बैत के बाद किस किन मंजिल इम्तिहान से हुसैन को गुजरना है, कैसे कैसे मसाइब हुसैन को झेलने पड़ेंगे। हुसैन ने देखा होगा कि माँ के कब्र को अलविदा भी कह रहे हैं, नाना का मज़ार भी छोड़ रहे हैं, भाई की तुर्बत भी छोड़ रहे हैं, अब हज को उम्रे से बदल रहे हैं, मुस्लिम की शहादत की खबर भी है, खैमे फुरास से हट भी रहे हैं, बच्चे प्यासे भी रहेंगे, अली अकबर का सीना भी देखा होगा, अली असगर का गला देखा होगा, अब्बास के बाजू देखे होंगे, शाम गरीबा का मंजर होगा, जलते हुए खैमे होंगे, फिजाओं में उठते हुए धुएँ होंगे, ज़ैनब की उलटती हुई रदा होगी, सईद सज्जाद की असीरी होगी, सकीना को शिम्र के तमाचे भी देख रहे होंगे, नामहरमों का मजमा भी होगा, बलवाए आम भी होगा, माँ बहनें हमारी बेरदा होंगी। इन सब के बाद हुसैन इनकार बैत कर रहे हैं,
ये हुसैन का जिगर है, ये हुसैन का कलेजा है। ये वदने इनकार बैत समझिए कि कितने वदनी है इनकार बैत, और किस मकसद के लिए हुसैन ये इनकार बैत करे। अब उस मकसद की जिम्मेदारी से हिफाजत करना ये हमारी और आपकी जिम्मेदारी है। हल मिलना सरिन सुरुना की सदा सिर्फ आशूर तक नहीं है, आज भी गूंज रही है। कल हुसैन अपनी नुसरत के लिए लोगों को बुला रहे थे, आज आपसे मतालबा है कि मेरे मकसद की नुसरत करो, मेरे मकसद के तुम नासिर बनो, और ये सदा गूंजती रहेगी। बरबा ब्याजा हुसैन ने बैत को ठुकराया, और अब हुसैन अपना वतन छोड़ रहे हैं। हुसैन अपना वतन छोड़ रहे हैं, जाहिर है कि वतन की मोहब्बत, उनसे पूछिए जो गरीबुल वतन होते हैं कि क्या वतन की मोहब्बत होती है। और जब अय्याम अज़ा का चांद नमूदार होता है तो उनके दिल पर क्या गुजरती है कि चलें घर चलें, अज़ा खाना सजाएं, फातिमा का लाल मेहमान आने वाला होगा। तड़प जाता है दिल, लोग कहाँ कहाँ से चले आते हैं। गमे हुसैन मसाफत कम कर देती है, है? और हुसैन उस वतन को छोड़ रहे हैं जहाँ नाना का मज़ार भी है, माँ की लहद भी है, भाई की तुर्बत भी है। हुसैन का जहाँ बचपना गुजरा, जवानी गुजरी, ये रात हुसैन पर कितनी भारी होगी कि जो सुबह को हुसैन वतन को अलविदा कहेंगे। सबसे पहले हुसैन कहाँ आए? नाना के मज़ार पर आए। नाना अब उम्मत रहने नहीं दे रही है, नाना अब आपकी कब्र का मुजाविर जा रहा, नाना कोई शम्मा जलाने वाला ना रहेगा। ए नाना, आपने भी हिजरत की थी, हुसैन ने भी हिजरत कर रहा है, मगर आपको हिजरत के बाद वतन आना नसीब हुआ था, हुसैन को वतन आना नसीब नहीं होगा। उसके बाद भाई की तुर्बत पर, भैया भाई का आखिरी सलाम ले लो, भैया सलाम आखिर है, अब हुसैन आने वाला नहीं है। बस अजीब रुखसत है जब माँ की लहत की तरफ बढ़े हुसैन, इस तरह जैसे कोई बच्चा माँ की आगोश में जाने के लिए बेकरार। हुसैन घुटनियों टेक टेक करके, घुटनियों के सहारे आए, तावीज़ कब्र से लिपटे, कहा माँ आपका हुसैन आया है। ये अम्मा हुसैन आया है, क्या हुसैन को रुख्सत न करिएगा? अम्मा हुसैन को अलविदा न करिएगा? ये अम्मा हुसैन इस तरह नहीं जाएगा। हुसैन को बचपने का आलम याद है अम्मा, कि जब सब ने दीदार किया था तो हमने भी कहा था, अम्मा जब तक आप खुद न बुलाइएगा हुसैन नहीं आएंगे। अम्मा बंदे कफन टूटे थे, आइए कब्र से निकलिए, कलेजे से लगाइए, ए मेरे लाल खुदा हाफिज, आगे आगे तू, पीछे पीछे तेरी दुखियारी माँ। बस अरबाब अज़ा हुसैन मक्के पहुँच गए, मक्के पहुँच गए, मगर हुसैन की निगाहों ने देखा ये हुज्जाज नहीं है, कातिलीन है। काबे के तकद्दस को पेशे नज़र रखा और अपने हज को उम्रे से बदल दिया। जिसने 25 पाप यादा हज किया हो, आज ज़िंदगी के आखिरी हज से महरूम हो रहा है। भाई यही वो मुकाम था, हजरे असवद का कलेजा फट गया, हाय मेरा वारिस यूँ जा रहा है, काबा तड़प तड़प के रो रहा है, जिसका सबसे ज़्यादा हक था उतना। रास्ते में बढ़े, मुस्लिम की शहादत की खबर मिली, काफिला रुका। अब्बास अलमदार कहते हैं, आका मुस्लिम की कोई इत्तला नहीं हुई, एक सवार उधर से आ रहा है। मौलाना ने कहा बुला के लाओ। भाई कहाँ से आ रहे हो? कहा कूफे से आ रहा हूँ। कूफे के क्या हालात हैं? ए मौला ज़रा खैमे के दूर चलिए तो बताए। जब मैं चला था तो मुस्लिम की लाश रस्सी से बांध के कूफे के गलियों में घुमाई जा रही थी। भाई सुनना था हुसैन तड़प गए, बहन जैनब मेरा भैया गुजर गया है, सफ़े मातम बिछाओ। मुस्लिम की यतीमा को बुलाया,
زانو پر بیٹھایا، دستے شفقت رکھا، پیار کیا، دو گوشوارے اسے پہنائے۔ وہ سمال محمد کے گھرانے کی بچی کہتی ہے، چچا جان یہ تو سلوک یتیموں کے ساتھ کیے جاتے ہیں، کیا میرا بابا بھی دنیا میں نہ رہا؟ حسین نے تڑپ، میں کہوں گا آقا جب آپ یہ سلوک کر رہے ہوں تو سکینہ کو وہاں سے ہٹا لیجئے گا، ورنہ سکینہ سمجھے گی یتیموں کے ساتھ یہ سلوک کیا جائے گا۔ میں کہوں گا بی بی یہ کربلا ہے کربلا، یہاں گوشوارے پہنائے نہیں جاتے، گوشوارے چھینے جاتے، دست شفقت نہیں رکھا جاتا، منہ پہ تماچے لگائے جاتے۔ بس ارباب عطا، دو محرم کو حسین کربلا پہنچ گئے، حسین کربلا پہنچ گئے۔ بس کہا یہ زمین کس کی ہے؟ کہا بنی اسد کے لوگوں، کہا انہیں بلاؤ، دیکھیں حسین نے یہ زمین خریدی ہے، یہ کربلا حسین کی ذاتی ملکیت کا نام ہے، کسی کی باپ کی جاگیر پراپرٹی نہیں ہے۔ حسین نے وہ زمین خریدی اور کہا دیکھو ہم یہ زمین تمہیں ہبہ دے دیں گے۔ کہا مولا آپ زمین مفت لے لیجئے، مگر میری رائے ہے مولا کہ زمین پر قیام نہ کریے گا، جس نے قیام کیا بڑی مصیبت اٹھائی۔ حسین نے کہا ہم مصیبت اٹھانے کے لیے آئے ہیں۔ کہا کچھ وصیتیں سن لو میری، کہ جو میرے زائر آئے اسے 3 دن کا مہمان رکھنا۔ یہ مولا 3 دن کی شرط کیوں؟ 4 دن کیوں نے کہا؟ 5 دن کے نہیں، 2 دن کیوں نے کہا؟ اس لیے کہ جب آئے گا زائر اس سرزمین پر قدم رکھے گا تو ایک بار چیخ کے کہے ہاں یہ وہی جگہ ہے جہاں میرا آقا 3 دن کا بھوکا پیاسا شہید ہوا۔ اور کہا دیکھو جب فوج یزید چلی جائے تو ہمارے لاشوں کو دفنا دینا۔ پھر عورتوں سے مخاطب ہوئے، اے بنی اسد کی عورتوں اگر تمہارے مرد نہ آئیں تو تم آنا، تم لاشوں کو دفنا دینا۔ پھر بچوں سے مخاطب ہوتے، ہائے بے کسی دی، اے بنی اسد کے بچوں تمہارے والدین نہ آئے تو تم آنا، اور مٹھیوں میں خاک لے لے کے کھیل کے بہانے میرے جسم میں اوریاں پہ ڈال دینا۔ اللہ اکبر، بس دو مند ہو گئی، عباس قافلہ آ گیا، فرات کے کنارے خیمے لگ گئے۔ برپا جو ہوئے خیمے اطہر لبے دریا، اترے حرم ساقی کوثر لبے دریا، منہ دھونے لگے بیٹھ کے اکبر لبے دریا، خوش ہو گئے عباس دلاور لبے دریا، شاہ کہتے تھے دریا تو بہت ہم سے قریب ہے، پانی مگر اس نہر کا قسمت میں نہیں۔ عباس تشنگی رہے گی، پیاسے رہیں گے۔ بس ارباب عطا، وقت بڑھتا گیا، فوج یزیدی کی کثرت آئی، نمی محرم ہے، صلح کی گفتگو ہو رہی ہے۔ ابھی گفتگو تمام بھی نہ ہوئی تھی ایک بار فوج نے حملہ کر دیا۔ امام کہتے ہیں عباس جا پوچھو حملے کا سبب کیا ہے۔ جناب عباس نے بتایا آقا زیاد کو حکم آیا ہے کسی وقت حملہ کر دیا جائے۔ اچھا جاؤ ان سے ایک رات کی مہلت لے لو۔ اب یہ رات کتنی قیمتی ہے، تو کیا فلسفہ یہ حسین جانتے ہیں، مہلت لے کے آئے، آقا ایک رات کی مہلت مل گئی، بھئی یہ زندگی کی آخری رات ہے۔ کس کی رات؟ علی اکبر کی آخری رات، عباس کی آخری رات۔ قاسم کی آخری رات، اول محمد کی آخری رات، حسین کی آخری رات، بی بی سکینہ یہ رات اور آخری ملی ہے۔ جی بھر کے باپ کے سینے پر سو لو، کیا عجب ہے کہ ماں علی اصغر کو جھولا بھی جھولا رہی ہو، رہ رہ کے ننھا گلا بھی چوم رہی ہو۔ ہر ماں چاہتی ہے کہ میرا فرزند بیٹھا رہے، میری آنکھوں کے سامنے رہے، تاکہ رات بھر اپنے لال کی زیارت کرتی رہوں۔ کل علی اکبر نہ رہیں گے، کل قاسم نہ رہیں گے، کل اول محمد نہ رہیں گے۔ ہاں ارباب عطا، اس تحویل تکبیر کی آوازیں بلند،
इबादत में गुजर रही है यह रात, अल्लाहु अकबर। एक बार हुसैन खैमे का जायज़ा ले रहे, एक एक खैमे में क्या देखा, खैमे में आके शैन ने ये देखा हरम का हाल, तेरे तो फख्र और खुले हैं सरों के बाल। ज़ैनब दुआ ये करती है, ए रब्बुल जलाल, बच जाए इस फसाद से खैरुल नसा का लाल। बानुए नेक नाम की खेती हरी रहे, संदल से मांग बच्चों से गोदी भरी रहे। भाई बहन में गुफ्तगु हो रही है, आखिरी शब है हुसैन की। क्या अजब है कि हुसैन की नज़र ज़ैनब की रिदा पर हो, ज़ैनब की निगाह हुसैन के गले पर हो। ये भाई की आखिरी शब है। वह हुसैन खैमे के बाहर निकले, एक बार आसमान पर नज़र की, जब रात इबादत में बसर की शहीदी ने, सजदों में मुहिम इश्क की सर की शहीदी ने, देखा जो सुपैदी को सहर की शहीदी ने, मुड़कर रुख अकबर पे नज़र की शहीदी ने, फरमाया सहर कत्ल की जाहिर हुई बेटा, अब उठ के आजाद दो के शब आखिर हुई बेटा। ए अली अकबर, आज के मुअज्जिन तुम हो। अली अकबर ने अजान दी, ज़ैनब ने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए, बारेला ये आवाज़ हमेशा सलामत रहे। नमाज सुबह हुई, तीरों की बारिश, हमले उलाए जंग मकलूबा है, 45 बावफा बैक वक्त शहीद हो गए। सज्जादा नमाजियों के खून से रंगीन हो गया, अल्लाह अकबर। अब हुसैन से एक एक वफादार रुखसत हो रहा है। सुनिए सबसे पहले कौन, सहाबी रसूल, ज़ईफुल उम्म, रावी हदीस, हाफिज़ कुरान, आलिम दीन, आबिद ज़ाहिद, मुस्लिम इब्ने औसजा, अल्लाह अकबर। क्या अंदाज है, रजत पढ़ते जा रहे हैं, जब तक दम में दम रहेगी तब तक हुसैन की नुसरत करूँगा। तलवार का कब्ज़ा टूट जाएगा तो मैं पत्थरों से जंग करूँगा, अल्लाह अकबर। एक से एक उतार जा रहे हैं, उसके बाद कौन, मुस्लिम अपने पास, जनाब अब्दुल्ला बिन उमैर कलबी, ये इमाम हुसैन के साथ करबला में आए हैं और मक्के से मुलहक हो गए। इनकी खसूसियत ये थी, ये भी सहाबी रसूल थे, जब ये मैदान में गए शहीद हुए, इनकी ज़ौजा इनके सराहने पहुँची, यजीदियों ने इनकी ज़ौजा को भी शहीद कर दिया। जनाब वहब कलबी ये नसरानी है, अंदाज देखिए, किस्मत तौफीक इलाही, इस्लाम से ताल्लुक नहीं है, करबला से गुजर रहा है, 18 दिनों की ब्याही साथ में है। एक बार मादर वैब कहती, वैब जाओ, आका पर अपनी जान दो। जनाब वैब गए, चाहते एक जाना कि एक सौजा ने दामन पकड़ा, ए वैब कहाँ जा रहे हो, जन्नत में जा रहे हो मुझे तना छोड़ के, चलो अपने इमाम के पास ले चलो। जनाब वैब सौजा को इमाम के पास लाए, मौला ये आपसे कुछ कहना चाहती है। वैब की सौजा से मुझे मौला ने क्या कहना चाहती, मौला एक वादा तो जनाब वैब करें कि उस वक्त तक ये जन्नत में नहीं जाएंगे जब तक मैं साथ रहूँगी, और दूसरा वादा आप फरमाएं कि जब मेरा वाली शहीद हो जाए तो मुझे ज़ैनब उम्मे कुलसूम की कनीजी में ले लीजिएगा। वह मौला तड़प गए, कहा क्यों, का मौला इसलिए था कि मेरा पर्दा भी बाकी रहे, एहतराम भी। ए ज़ौजा वैब, तुम्हें नहीं मालूम खैमों में आग भी लगेगी, ज़ैनब उम्मे कुलसूम की रदाएँ भी चुनेंगी, बाजुओं में रसन भी बन जाएगी, अल्लाह अकबर। अब कौन, जनाब खुज़ैर हमदानी, ये सहाबी अली में से हैं, ये भी हाफिज़ कुरान, मुनीर इब्ने सहम, ये कनीज़ इमाम हुसैन हसीना के बदन से थे,
और आप मदीने से इमाम के साथ साथ करबला तक आए हैं। अम्र बिन खालिद हैं, कूफे के रहने वाले हैं, हजरत मुस्लिम की नुसरत करने के लिए निकले, आज करबला में हुसैन पर जान कुर्बान कर दी। यजीद बिन ज़ियाद अबू शाय कंदी, ये भी कूफे के रहने वाले शियान अली में से थे, इन्होंने भी कई लोगों को जाके मैदान जंग में तीर से हलाक किया। मुजम्मा बिन अब्दुल्ला मजहजी, ये भी सहाबी अली, जंग सिफीन में मौला के साथ इन्होंने शिरकत की। जनादा बिन हारिस सलमानी, यह हिज रसूल में मौजूद थे, ये भी सहाबी रसूल थे। जंदम बिन हजर कंदी, ये भी कूफे के रहने वाले शियान अली हैं, सहाबी अली, जंग सिफीन में मौला के साथ साथ रहे। उमैया बिन साद ताई, ये भी हजरत अली के सहाबी, जंग सिफीन में मौला के साथ साथ रहे। जबला बिन अली शेबानी, मौला के साथ साथ रहे और जंग सिफीन में इन्होंने भी शिरकत फरमाई। जनादा बिन काब बिन हारिस अंसारी, ये इमाम हुसैन के साथ मक्का मुअज़्ज़मा से करबला तक आए और अपनी जान कुर्बान कर दी। हारिस बिन उमरा कैस कंदी, शजान रोज़गार, ये किस तरह आए, उमर साद की फ़ौज में दाखिल हुए हैं और उसके बाद हुसैन की तरफ आए और हुसैन पर जान कुर्बान कर दी। हारिस बिन नहयान, इनके वाली नहयान हजरत अलग हमजा के ग़ुलाम थे। हबशा बिन नश नैमी, आलम दीन रावी हदीस थे और आप हमले उला में शहीद हुए। हलास बिन अम्र अज़दी, हजरत अली के सवाले खिलाफत में कूफे के आला पुलिस मनसब पर आप फायज थे। ज़ाहिर बिन अम्र सलम कंदी, असाब रसूल थे, रावी हदीस थे। सवार बिन उमर नहमी, आलम दीन, जब सुलह की गुफ्तगु नामुकम्मल हो चुकी है तब ये मौला की खिदमत में आए हैं और मौला पर अपनी जान कुर्बान की। शबीब बिन अब्दुल्ला, खालिस बिन सरी के ग़ुलाम, सहाबी अली, जंग सिफीन और नहरवान में मौला के साथ साथ शिरकत फरमाई। शबीब बिन अब्दुल्ला नहशली, आप भी अली के सहाबी, जंग जमल, जंग सिफीन, जंग नहरवान में मौला के साथ साथ रहे। अब्दुर्रहमान बिन अब्दुर्रब अंसारी, ये भी सहाबी रसूल थे और रावी हदीस गदीर भी हैं। गदीर का सारा वाक़या अपनी आँखों से देखा और सुना है। आप सोचिए तो मौला के साथ कैसे कैसे लोग हैं, अल्लाहु अकबर, कैसे कैसे लोग, ये 72 नहीं हैं, ये इतरे आदमियत हैं, इंसानियत का निचोड़। सबसे ज़्यादा अगर हक की तादाद है तो करबला में हुसैन के पास मौजूद थी। अब्दुर्रहमान बिन अब्दुल्ला अल-दनी, जो मौला के 53 खतूत गए थे मदीने में, मौला कूफे में चले आइए, आप कभी उस पर दस्तखत मौजूद थे, आप आए करबला के मैदान में, हुसैन पर जान कुर्बान कर दी। अम्मार बिन नबी सलाम दालानी, खुदा का ज़माना थे, रसूल खुदा का ज़माना देखे, मौला कायनात के साथ जंग जमल व सिफीन में मौला के साथ शिरकत फरमाई। कासिद बिन नुहर तकलबी, इनके दोनों भाई मौला के साथ साथ आए और मौला पर कुर्बान की। कुर्दूस बिन ज़ुहैर इब्न हारिस तगलबी, कासिद इब्न ज़ुहैर के भाई, सहाबी अली में से थे। मसून बिन हुज्जाज तैमी, कूफे के मशहूर शिया, शजान रोज़गार, ये अपने फर्जंद अब्दुर्रहमान के साथ फौज यजीद में दाखिल हुए हैं और तब हुसैन की खिदमत में आए हैं। मुस्लिम बिन कसीर सदफी, ये भी रसूल खुदा का ज़माना देखे, जंग जमल में मौला के साथ साथ थे। मकसद बिन ज़ुहैर तगलबी, अपने दोनों भाई कुर्दूस के साथ आए और मौला की मोहब्बत में मुख्तलिफ लड़ाइयों में शिरकत फरमाई। कनाना बिन हतीक तगलबी, बाशिंदगान कूफा, शजान रोज़गार, आबिद ज़ाहिब, हाफिज क़ुरान। नेमान बिन अम्र अज़दी, ये भी कूफे के बाशिंदे, जंग सिफीन ने मौला के साथ शिरकत फरमाई। नईम बिन जुल्लान अंसारी, इनके दोनों भाई असहाब अली में से थे, जंग सिफीन में थे। अम्र बिन जनादा, काब खदरई,
अब देखिए करबला की माओं का हौसला, वो दुनिया की माएँ हैं जो बच्चों की सलामती की दुआ करती हैं, ये करबला की माएँ हैं जो बच्चों को मैदान जंग में भेजती हैं। अभी जनाबे जनादा के शहीद हुए हैं, माँ ने अपने बेटे को बुलाया, खैमे बेटा आया, एक तलवार लगाई, अमामा बांधा, जा मेरे लाल, जा आका पर जान कुर्बान कर दे। बच्चा चला, इमाम की नज़र पड़ी, कहा ये किसका लाल है? कहा मौला ये जनादा का बेटा है। आगोश में उठाया, कहाँ जा रहे हो? कहा मौला आप पे कुर्बान होने। क्या क्या माँ से पूछ लिया है? ये मौला ये तलवार माँ ने लगाई है, ये मामा माँ ने भेजा है। हुसैन ने कहा जा खैमे में चले जा, तेरी माँ के लिए तेरे बाप का गम काफ़ी है। ये सुनना था वो मोमिना तड़प गई, दस्ते अदब जोड़ा, मौला कनीज के हदिये को रद्द न करिएगा, इसे कबूल फरमाइए। अल्लाह अकबर। अब कौन आज जिसकी वजह से, जिसकी ज़ात से मेयार दोस्ती, लफ्ज़ दोस्ती और वक़ार दोस्ती कायम है? कौन? हबीब इब्ने मज़ाहिर। अगर आप दोस्ती का शौक रखते हैं तो निगाहों के सामने किरदार हबीब रखिए और फिर दोस्ती के लिए हाथ बढ़ाइए, जब समझ में आएगा कि दोस्ती का मफहूम क्या है। ये ऐसे दोस्त थे हबीब कि जहाँ हुसैन के कदम की खाक होती थी हबीब अपने सर पर रखते थे, और एक बार नहीं हबीब ने दो बार जान इमाम पर दी है। आप कहेंगे दो बार? हमने कहा हाँ दो बार। एक वो वाकया याद करिए जब मज़ाहिर ने रसूल खुदा को दावत दी और हुसैन ने हबीब को दावत दी, नाना और नवासे चले, हबीब को मालूम हुआ मेरा दोस्त आ रहा है, इश्तिया के ज़्यारत के लिए कोठे पर चले गए और गिर के मर गए। अब खाने का जब वक्त हुआ तो मज़ाहिर ने रसूल से कहा या रसूल खुदा बिस्मिल्लाह। रसूल ने इमाम से कहा ए बेटा हुसैन बिस्मिल्लाह। मैं इमाम ने कहा कि नाना आपका तो मेज़बान मौजूद है मगर मेरा कहा नहीं। ये सुनना था मज़ाहिर रोने लगे, सारा वाकया याद बताया। वो हुसैन ने वजू किया, नमाज पढ़ी, हबीब को नई ज़िंदगी मिली। ये वही ज़िंदगी है जो करबला में हुसैन पर कुर्बान कर दी है। अब हबीब को ख़त लिखा जा रहा है, एहतमाम देखिए, किसी को मौला ने नहीं बुलाया, सिर्फ हबीब है एक ऐसे जार जिन्हें ख़त भेज के बुलाया जा रहा है। और ख़त गया तो क्या कहा, क्या गुफ्तगू, ये सब मालूम है, मुझे ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ना है। वह हबीब चले, हुसैन ने हबीब के लिए एक अलम रखा कि मेरा दोस्त आएगा ये अलम उठाएगा। जब कूफे से गर्द नमूदार हुई तो इमाम फरमाते हैं अली अकबर जाओ तुम्हारे चचा आ रहे हैं, इस्तकबाल करो। अब्बास मेरा दोस्त आ रहा है, खैर मकदम करो। हबीब इब्ने मज़ाहिर आए, दोस्त से दोस्त गले मिला। अब असाब हुसैनी में खुशी इतनी दहने दौड़ी, भाई ये खबर कहीं जनाब ज़ैनब को लग गई। मैं पूछती है फिजा आज मेरे भैया की तरफ कौन आया है, कौन वफादार आया, ये इतनी खुशी क्यों है? फिजा ने कहा शहजादी बचपन के दोस्त हबीब इब्ने मज़ाहिर आए। भाई ये सुनना था ज़ैनब ने कहा फिजा जाके मेरा सलाम कहना और कहना ज़ैनब तुम्हारा शुक्रिया अदा कर रही है। वह जैसे ही हबीब ने सुना ज़मीन में बैठे मुंह पर तमाचे लगाने शुरू किए, आज ये वक्त आ गया, सैदानिया मुझ पर सलाम करे शुक्रिया। भैया आका अब इजाज़त दीजिए। हबीब चले, शबाब ने बढ़ के हाथों को चूमा, फतो ज़फ़र ने कदम को चूमा, खून की रवानी बढ़ी, छुर्रियाँ दूर हुई, जवानी के लिए तन लिबास किया, मैदान में आए जिहाद किया,
एक बार आवाज़ दी हुसैन पहुँचे हबीब के सराने, ए हबीब क्या तू भी हुसैन को ऐसे मौके पर छोड़ के चला जाएगा? आप कौन हैं? मुसैब बिन यजीद रिहाई। ये कौन? ये हुर का भाई है। हुर तन्हा नहीं आया, भाई भी आया है, बेटा भी आया है। उसके बाद हुर अपने बेटे की तरफ मुखातब होता, हो जा अब तू भी अपनी जान दे दे ताकि कुछ तो निदामत में कमी हो जाए। जवान लाल को भेज रहा हुर, हुसैन से इजाजत ली गया। जिहाद के अकबर नुसरत के लिए आवाज़ दी, इधर से हुर बढ़े, उधर से मेरा रहीम ने करीम आका बढ़ा। हुर ने क्या देखा? मेरा आका मुझसे पहले मौजूद है। हुसैन के जानों पर हुर के बेटे का सर है। हुर ये देख के बर्दाश्त न कर सका, कहाँ मेरा बेटा, कहाँ इमाम का जानू। हुर झुक चाहता है कि बेटे के सर को हुसैन के जानों से जुदा करे। एक बार हुर झुका, मेरे रहीम करीम आका ने कहा, ये हुर तू क्या गजब कर रहा है? कहीं कोई जवान बाप बेटे का लाशा बाप उठाता है? ये मौला हुर पर इतना करम है। अभी वो वक्त आएगा ना जब आपकी ज़ईफ़ी होगी, आलम तन्हाई होगी, न कोई मुनीस न यावर, अली अकबर की जवानी होगी। हार बाबे अदाब कौन? अब खुद हुर आ रहा है। ये हुर कौन? ये वही हुर है ना इसने लजाम फरत पे हाथ रखा, करबला तक लाया, फरात से खैमे हटाए। हुसैन ने जिसके लश्कर को मैं जानवर के सैराब किया। ये शब आशूर की मोहलत का फैस के हुर का मुकद्दर बन रहा है। हुर का ज़मीर जाग गया। हुर परेशान है, कभी खैमे में जाता है, कभी खैमे के बाहर आता है, पसीने में डूबा है, कांप रहा है। बेटा कहता है, बाबा ये आपका क्या आलम है, ये क्या हो रहा है? मैं बेटे का बाजू पकड़ा, खैमे हुसैनी की तरफ लेके गया, कहा जरा आवाज़ कान लगाओ कुछ सुनो। कहा बाबा इतना तो अलतश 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 की आवाज़ आ रही। कहा इसके जिम्मेदार हुर है, अब किस मुंह से हुर जाए। हुर परेशान है, ज़मीर जाग गया है, नफ्स से जंग हो रही। एक तरफ जन्नत है, एक तरफ दोजख, इधर जिल्लत उधर इज्जत, इधर जिंदगी उधर मौत, उधर शहादत उधर हलाकत। अब हुर क्या करे? फैसला नहीं कर पा रहा है। बस जैसे ही अली अकबर की अजान सुनी, बहुर का तरद्दुद दूर हुआ, समझ गया हक किसकी तरफ है। बहुर ने मनसब को ठुकराया, चल मेरे लाल, बेटे को लिया, भाई को लिया। कहोर इस तरह नहीं जाएगा इमाम के सामने, बल्कि कैदी की हैसियत से चलो, एक गुनहगार की हैसियत से। मेरे दोनों हाथों को बांध दो, मेरे चेहरे पर एक पर्दा डाल दो। एक काफिला चला, चंद गांव चला था, एक बार नारे तकबीर की आवाज़ बुलंद हुई। हुर ने घबरा के पूछा, मेरे लाल ये तकबीर क्यों? का बाबा अली अकबर आ रहे हैं। फिर बढ़ा, का बेटा अब क्यों तकबीर? का बाबा अब्बास अलमदार आ रहे हैं। अब आगे जो बढ़ा, अब जो तकबीर हुर भेजो, का बाबा आका हुसैन आ रहे हैं। इस्तगासा जो किया हुर ने ये बादीदे नम, जोश में आ गया अल्लाह का दरियाए करम। खुद बड़े हाथों को फैलाए शहनशाह उमम, हुर को दी हातिफ गायबी ने सदा ये इस दम। शुक्र कर सिप्त रसूल सकलैन आते हैं, ले बहादुर तुझे लेने को हुसैन। बहुर ने अपना सर पाए अकदस पे रखा, हुसैन समझ रहा ये हुर है, मगर मौला ये नहीं कहते। हुर उठ जा, का भाई तू कौन है? अल्लाह अकबर। हुर कहते तो और निदामत में इजाफा हो जाता। मौला को ये भी गवारा न हुआ, एक बार सीने से लगाया और हुसैन रोने लगे। हुर तड़प गया, मौला ये तो मुझे रोने का मकाम है, आप क्यों रो रहे? का नहीं, जब तू दुश्मन बन के आया था ना, मैं जानवर के तेरे लश्कर को सैराब किया था, आज तू दोस्त बन के आया है,
तो एक कतरा यहाँ भी नहीं है कि तेरी ज़ियाफ़त कर दूँ। हाँ रे गुरबत, बहूर को इजाज़त दी, हुर गया जिहाद किया, उसके आवाज़ दी, मौला हुर के सराने पहुँचे और मरसिया पढ़ते हैं कि दोस्त के हिजर में कि दोस्त को चैन आया है, खोल दो आँखों को भाई के हुसैन आया। सुनिए, इमाम के साथ कैसे कैसे लोग थे, ऐसे लोग जो मकाम जंग में भी अगर हाथ तलवार के कब्जे पर रहता था तो नजर आसमान पर रहती थी। आप समझे कौन? अबू समामा साइदी, अल्लाह अकबर, का मौला ये नमाज जोहर का अव्वल वक्त है, दिल चाहता है कि जिंदगी की आखिरी नमाज आपके साथ पढ़ लूँ। क्या इमाम को नहीं मालूम? इमाम से बेहतर है नहीं, इमाम मियार पेश कर रहे हैं, लोगों मेरे साथ कितने मार्फत रखने वाले हैं, मेरे चाहने के लिए क्या मियार होना चाहिए। ये तो अबू समामा साइदी थे, मेरे भी दो और वफ़ादार हैं, जनाब सईद और जनाब ज़ुहर क़ैन। ये जनाब ज़ुहर क़ैन कौन थे? ये उस्मानी शिया थे, हैं जिनका हुक्म था कि मेरा खैमा हुसैन से दूर लगाया जाए। मनासी के हज के बाद इमाम पहले चले आए थे, हज ना कर सके, और ज़ुहर क़ैन बाद में आए। जगह तंग थी, वहीं खैमा लगा। जौहरी को हीरे की तलाश रहती है। इमाम ने कासिद को भेजा, कहा जाओ ज़ुहर क़ैन को बुला के लाओ। ज़ुहर क़ैन को आवाज़ दिया, कहा इमाम ने बुलाया। घर में गए, रौजा ने कहा क्या बात है? कहा इमाम ने बुलाया है। कहा मैं कह रहा था ना कि मेरा खैमा इमाम से दूर लगाया जाए। मैं रौजा का जवाब सुनिएगा, वाह हो तुम पर कि नबी के नवासा बुलाए, तुम न जाओ, लो मेरी चादर ओढ़ के तुम बैठो, मैं जा रहा हूँ। अल्लाह अकबर। ज़ुहर क़ैन आए, इमाम से गुफ्तगू हुई। क्या गुफ्तगू हुई ये तो नहीं है, मगर जब निकले तो ज़ुहर क़ैन बिल्कुल बदल चुके थे। क्या अब मुझे किसी दौलत की ज़रूरत नहीं, जो दौलत चाहिए थी वह हुसैन मिल गए। बहुत बड़े ताजिर थे आप, बड़े बड़े सारे दौलतों तकसीम कर दी, अब ग़ुलाम को आज़ाद कर दिया। मैं एक ग़ुलाम ज़ौजा के पास था और जो ग़ुलाम सब खबर देता था। आका शुबे आशूर हुई, वहाँ बीबी फलां शहीद, बकबार का बीबी गज़ब हो गया, हमारा और आपका इमाम शहीद हो गया। ये सुनना था, उसने कफन दिया खादिम को कि जा, हुसैन तो नवासे रसूल है ना, उनको कफन मिल गया होगा, मगर ज़ुहर क़ैन को कौन कफन देगा। भाई ये सुनना था, वो कफन लेके गया और अपने देखा कि एक नहीं 71 लाशें हैं, एक कफन है। ये कैसे मुमकिन होता कि हुसैन भी कफन रहे और ज़ुहर वो कफन मिल जाए? वो कफन लेके वापस आ गया। कहा क्या तेरे अका को कफन मिल गया? कहा नहीं। कहा तो वापस क्यों लाया? कहा बीबी माँ कफन एक है, लाशें 71 हैं, अरे नवासे रसूल भी बेकोसलो कफन पड़ा है। अल्लाह अकबर। दोनों सिपाही खड़े हो गए जहाँ बाग, मौला तीर सीने पर ले रहे हैं, दोनों तीर सीना से पर बनाए हैं। उस वक्त तक तीर लेते रहे जब तक हुसैन ने नमाज न तमाम की। इधर हुसैन ने नमाज तमाम की, दोनों वफादार ज़मीन पर आए, एक जानू पर सईद का सर, एक जानू पर ज़ुहैर का सर। कहते मौला क्या आप हमसे राज़ी हो गए? अल्लाह हो गए। कहा हम राज़ी, हमारा खुदा, खुदा तुम लोगों के नाम नमाज शुमारों में लिखे। ब जनाब सईद जानवे हुसैन पर थे। एक बार जनाब सईद को हरकत हुई, जानवे हुसैन से उठे। कहा सईद क्या बात है? कहा मौला क्या बताऊँ, ऐसा लग रहा है कोई मेरे सराहने चला आ रहा। कहा सईद मुबारक हो, मेरे नाना रसूल खुदा आ गए। फिर सईद जानवे हुसैन पर लेटा, फिर हरकत हुई, फिर उठे। कहा सईद अब क्या बात है? ये मौला एहसास हो रहा कोई मेरी दाहिनी तरफ आ रहा। कहा मेरे बाबा साकी कौसर, कौसर का जाम लेके आ रहे।
फिर सईद लेटे हुसैन के जान में फिर हरकत हुई, फिर उठे का सईद अब क्या बात है मौला, ऐसा लग रहा कोई पाँच ही आ रहा बाई तरफ आ रहा। कहा तुम्हें नहीं मालूम मेरे भैया हसन आ रहे हैं, बह बार बाबे आजा कयामत हो गई, अब आप अपने आंसुओं को नहीं रोक सकते। अब जो सईद जानवे हुसैन से उठे बेकरारी के आलम में, हुसैन ने घबरा के पूछा सईद क्या अब ए मौला गजब हो गया, कोई मौजमा मेरी पाँची आ रही है, ए सईद मेरी वालदा फातिमा जहरा तुझे जन्नत से देखने आ रही है। अल्लाह अकबर। ज़ुहैर अम्र बिन करज़ा बिन काब अंसारी, इनके वालिद करज़ा रसूल थे, करबला में इनका छोटा भाई करज़ा लश्कर यज़ीदी में था, रोज़े आशूर आता है ज़ोर के बाद और उनके साथ आते इमाम के साथ वो शरीक हो जाते हैं। नाफ़ बिन हिलाल हम्बली इब्न कबीले के सरदार, शौज़ब बिन अब्दुल्ला हमदान शाह कबीले के शागिर्द वाबस्ता थे और कूफे में नुमाया हैसियत रखते थे। आबिस इब्न हबीब शाकरी चजान रोज़गार थे, हंजला बिन असद शवामी शियान कूफा। ये सुलह गुफ्तगू सुलह के दौरान इमाम ने अक्सर इनको उमर साद के पास नाम व प्याम के सिलसिले में भेजा था। अब सुनिए ये करबला है किस तरह उसने खाक को पाक किया, जर्रे को आफ्ताब बना रहा, नस्ल व ज़ात के तफरीक को मिटाया, गुलामों को दर्जों को बुलंद किया। जनाब जॉन गुलाम अबू ज़र गफारी आए इमाम की खिदमत में, इमाम से इजाज़त ले रहे, इमाम ने कुछ तकल्लुफ किया। अब जॉन के जुमले सुनिए, कहते मौला आप इसलिए मुझे इजाज़त नहीं दे रहे कि मेरा हसब नसब कम है, अल्लाह अकबर, इसलिए इजाज़त नहीं दे रहे हैं कि मेरा रंग स्याह है, इसलिए इजाज़त नहीं दे रहे हैं कि रे मिस्र में बदबू आती है। और जुमला सुनिए कि तो न सही अपने स्याह खून को आपके नूरानी खून में मिला दूँ, अल्लाह अकबर। ये ग़ुलाम है इमाम से बातें कर रहा, ये तीखापन। हुसैन ने इजाज़त दी, हर जुमलों को महफूज कर लिया। अब मौला मुंतजिर है उस वक्त के ताकि इसका एहसास ख़त्म किया जाए। बस जैसे ही जनाब जॉन ने आवाज़ दी नुसरत के लिए बुलाया, इमाम गए और अपना लब मुबारक जॉन की पेशानी पर रख दिया और दस्ते दुआ बुलंद कर दिए, बारेला तू इसके हसब नसब को आला कर दे, इसके चेहरे को नूरानी कर दे, इसके जिस्म को मुअत्तर कर दे। इमाम की हर दुआ कबूल हुई। बाएजाज जब जनाब सईद सज्जाद लाशाए शोदा दफन करने आए तो बनी असद के लोग मौजूद थे। बनी असद के लोग घबरा के आए इमाम के पास, मौला एक लाश है जिसे नूर साते हो रहा है, जिसके जिस्म के खुशबू से करबला मंगल महक रहा है। कहा वो जौन का लाशा है, मेरे बाबा ने दुआ की थी। हाँ अरबाब अज़ा अब बोलिए जनाब की इमाम की हर दुआ कबूल हुई, मगर जनाब जौन का वो कौल कि जब अपने स्याह खून को आपके नूरानी खून में मिला दूंगा, ये भी कौल में सादिक रहे या नहीं, ये भी थे। वो वक्त याद करिए जब रसूल खुदा ने उम्मे सलमा को एक शीशे में खाक दी थी और कहा जब तक ये खाक खाक है समझना मेरा हुसैन जिंदा है, जब ये खाक खून में तब्दील हो जाए समझना मेरा हुसैन बाकी नहीं है। रोज़ उम्मे सलमा का ये दस्तूर था, वो शीशा देखती थी। आशूर का दिन आया, उम्मे सलमा ने देखा अभी शाख मौजूद है, असर के वक्त आँख लग गई। वह रसूल ख्वाब में आए, जुल्फालू जुल्फे गरेबान चाक लहू से भरा लिबास। एक बार कहते हैं रसूल खुदा उम्मे सलमा तुम सो रही हो, गोद में मेरा नवासा कत्ल हो गया। अब जो उम्मे सलमा ने देखा उस शीशे में खून ताज़ा उबल रहा है, मैं इसी में हुसैन का खून
اصحاب حسین کا خون اور جناب جون کا خون. ایک اور غلام, غلام واضح ترکی, یہ امام حسین نے جناب سید سجاد کو ہبا کر دیا تھا, جاؤ تمہارا امام سید سجاد ان سے اجازت لو. وہ آیا, امام سے اجازت مانگی, کہاں اجازت تو ہے مگر تم ہمارا جہاد میری طرف سے ہوگا, امام ہے غلام کو اپنی نیابت دے رہا ہے. انس بن حارث جب رسول خدا شہادت حسین کی خبر سناتے تھے تو انہیں بڑی تمنا رہتی تھی, کاش میں بھی ہوتا کربلا میں. آج وہ دن آ گیا, ضعیف العمر ہیں, کمر پٹکے سے کسی, بھاؤں سے رومال سے رومال باندھا, حسین اپنے مجاہد کا کارنامہ دیکھ رہے تھے اور رو بھی رہے تھے. اللہ اکبر, حجاج ابن مسرور جعفری یہ بھی کوفے کے رہنے والے تھے, زید بن غریب حمدانی ان کے والد صحابی رسول خود بڑے عابد شب زندہ, عمر بن جندب حضرمی صحابی علی جنگ جمل و صفین میں مولا کے ساتھ شرکت فرمائی, سعد بن حارث حضرت علی کے غلام تھے, یزید بن مغفل حضرت علی کے ساتھ ساتھ جنگ صفین میں شریک ہوئے, اپنی جان قربان کی, سعید بن عمر خشمی, سنیے اس کا کارنامہ, سعید بن عمر خشمی کا, یہ ایسے صحابی تھے ضعیف العمر ہیں, میدان میں آئے, جہاد کیا ہے شاندار جہاد, اور ظالم یہ سمجھے کہ شہید ہو گئے مگر حقیقت میں ابھی یہ زندہ تھے. جب الا قتل الحسین و بے کربلا کی سزا گونجی تو یہ پھر اٹھے ہیں اور اس کے بعد جہاد کیا ہے اور تب شہادت کی منزل پر فائز ہوئے. ذرا پانی پلا دو. اب بڑی سخت منزل ہے ارباب عزا, اب تک تو یہ صاف تھے مگر اب گود کے پالے ہیں, جگر کے ٹکڑے ہیں, آنکھوں کے نور, قلب سرور, کون آ رہا ہے اجازت لینے؟ صاحب اولاد کا مجمع ہے, ماں بہنیں بھی ہیں, جوان بھی موجود ہیں. بس اتنا ہی کہوں گا, میر انیس کے بند کا سہارا وہی کافی ہو جائے گا. اے اہل ازار, رخصت اکبر ہے پدر سے, فرزند بچھڑتا ہے شہ جن و بشر سے, سر دینے کو ہم شکل نبی جاتے ہیں گھر سے, ماں روتی ہے ہر بار گلے مل کے پسر سے, 18واں ہے سال, پھولے لپھلے ہیں, شادی کے دن آئے ہیں تو مرنے کو چلے ہیں. سنیے اسباب عزا, رو لیجئے, تو آپ اکیلے نہیں ہیں, آپ کے ساتھ حسین کی دکھیاری ماں بھی ہے جس کی پسلیاں ٹوٹ چکی ہیں, کمر خمیدہ عصا کا سہارا لیے ہوئے, ہر رونے والے کی آنکھوں کو دیکھ بھی رہی ہے اور اپنا رومال بڑھائے ہوئے ہیں. میرے لال پہ رونے والے اپنے آنسوؤں کو میرے رومال میں دیتے جاؤ. اللہ کیا عزت دی ہے امام نے آپ کو, اللہ اکبر. جناب علی اکبر آتے, بابا اب مجھے رخصت کریے. حسین نے علی اکبر کو دیکھا, بڑی یاد, بڑی حسرت کیا, کہا بیٹا پہلے خیمے میں جاؤ, زینب نے تمہیں گود لیا تھا, لیلہ نے بڑی محنت کی ہے بیٹا, 18 سال تمہیں پالا ہے, بڑی مشقتیں, بڑی محنتوں کے ساتھ, پہلے اجازت خیمے سے لے آؤ. علی اکبر گئے, بیویوں نے حلقہ باندھا,
अब बताइए उस माँ से एक जवान लाल मरने की इजाज़त ले रहा है, सोचिए तसव्वुर करिए। ऐसी बातें होती तो माँ मुंह पर हाथ रख देती, ये बात ना करो। और खुद अली अकबर इजाज़त ले रहे हैं माँ से, फूफी जितने गोद लिया पाला था, मगर खैर तकदीर का बड़ी तमन्ना थी मेरे लाल कि जवान हो गए बेटा, चांद से दुल्हन लाऊंगी, सेहरा बांधूंगी, मगर हाय रे तकदीर सेहरा तो न देखा, लाशा जरूर देखूंगी। बीबियों ने हल्का बांधा, जब अली अकबर खैमे के पर्दा कभी उठता है कभी गिरता है, जब जाना चाहते क्या आजब सकीना दामन पकड़ लेती हो, भैया कहाँ जा रहे, जो जाता है वापस नहीं आता। बहरहाल माँ ने कोक पकड़ के इजाज़त दी, जा मेरे लाल खुदा हाफिज। हुसैन की खिदमत में आए, चंद जुमले सुनिए, वयाम अज़ा के आखिरी भी दिन हैं। बाबा इजाज़त मिल गई। हुसैन ने अली अकबर को रुख्सत किया, एक बार आसमान की तरफ रुख किया, पालने वाले तू गवाह रहना, आज तेरी राह में मैं अपने उस फर्जंद को भेज रहा हूँ जो तेरे हबीब से बिल्कुल मुशाबे है। मगर मौला ने भी अंदाज बदल दिया है, अब जिसे इजाज़त दे देते थे मौला बैठे रहती अपनी जगह पर, मगर ये अली अकबर में क्या खसूसियत थी, आगे आगे अली अकबर पीछे पीछे कमर पकड़े हुसैन जा रहे हैं। सुन लीजिए, रो लीजिए, ये मवाक़े बहुत कम मिलेंगे, ऐसे मवाक़े बहुत कम मिलेंगे। खुदा सलामत रखे आपको, आपकी आवाज़ों को बीबी सैयदा की जमानत में दिया बरकरार रहे। बस चंद गाम चले थे अली अकबर कि बाप के कदमों की आहट का एहसास हुआ। मैं एक बार रहवार रोका, मुड़ के देखा बाबा आ रहे, रविवार से उतरे दस्ते अदब जोड़ा, बाबा ये आपने आने की जहमत क्यों की? कहा ये बेटा अली अकबर कलेजे में आग लगी है, ये बेटा जा तो रहे मुड़ मुड़ के बाप को देखते जाना ताकि नाना की ज़ियारत होती रहे। अल्लाह अकबर। वो लोग जो करबला हो आए हैं उन्होंने देखा होगा खैमागाह से अली अकबर को जहाँ बर्छी लगी है कितनी दूर है, और जो न गए पालने वाले तुझे हुसैन का वास्ता है, इन सब को ज़ियारत हुसैन इसी साल करा दे। तब जाइए देखिए वो मकाम खैमागाह से कितनी दूर है। यही वजह कि हुसैन को 70 ठोकर लगी अली अकबर तक पहुँचने में, पूरी शहादत नहीं पढ़ूंगा। अली अकबर गए जिहाद किया, मैं एक नायजा लगा घोड़े पर संभल ना सके। अब आज अली अकबर ने भी अंदाज बदल दिया है, ये नहीं कहते कि बाबा नुसरत के लिए आओ, कया बता लेगा मिलनी सलाम, बाबा बेटे का सलाम आखिर कबूल करिएगा, आने की जहमत ना करिएगा। मगर हुसैन बेटे की आवाज़ के मुंतजिर थे। सुन के अकबर का सुखन तड़पे जनाबे सरवर, याली लप रहा हाथ से पकड़े थे कमर, ठोकरे खाते तले दश को शाहे मुस्तर, कहते जाते थे ये हर गाम शाहे जिन्नो बशर, तुझसे मिलने को बसर शेवनो शैन आता है, अभी मरना नहीं बेटा के हुसैन। बेटा हुसैन आ रहे हैं, ये बेटा कुछ दिखाई नहीं दे रहा मेरे लाल, ये बेटा आवाज़ दो, आवाज़ के सहारे हुसैन पहुँचे। अल्लाहु अकबर। आवाज़ के सहारे मेरे लाल कहाँ हो, कहते जाते मेरे लंबे गेसु वाले तेरे निसार, खाए जिगर पे जख्म के भाले तेरे निसार, ए बाप की ज़ईफ़ी के पाले तेरे निसार, बाबा को अपने पास बुला ले तेरे निसार, फर्जंद मुस्तफ़ा की ज़ईफ़ी पे रहम कर, ए नौजवान बाप की पीरी। मौला क्या कह रहे हैं कि बेटा
जवाब दो, मैं बहुत बेकरार हूँ। सैयदु तशललबु गरीबु दयार हूँ, अहले सितम तो हंसते हैं मैं अश्कबार हूँ। आफत में मुब्तला हूँ, बला से दो चार हूँ। बोलो पे दर से तशना दहानी का वास्ता, सूरत दिखा दो अपनी जमाली का। बहुसैन अली अकबर के सराहने पहुंच गए, अली अकबर के सराहने हुसैन पहुंच गए। क्या आलम अल्लाह अकबर, अली अकबर के सराहने हुसैन पहुंच गए। एक बार जानू पर बेटे का सर रखा, अली अकबर के एक हाथ सीने पर था। हुसैन पूछे, बेटा कोई तकलीफ है, कोई दर्द है, कोई अजियत है? बेटा छिपाना चाहता है। जब हद से ज़्यादा इसरार बढ़ा, कहा बाबा बच्ची की हड्डी टूट गई। अल्लाह, ये रुए ज़मीन पर पहला मंजर है जो हुसैन पेश कर रहे थे। हुसैन पेश कर रहे हैं, सब अंबिया भी मौजूद हैं, आइम्मा भी हैं, अजिन्ना भी हैं, मलाइका भी है, रसूल भी गए। बस हुसैन ने एक बार हाथ अली अकबर के सीने पर रखा। रसूल गए, मेरे लाल हुसैन ज़रा मेरे लुआब दहन का असर दिखाना। अली ने कहा, मेरी शजात का असर दिखाना। हुसैन ने कहा, मेरी बहादुरी दिखाना। जैन फातिमा कहते, मेरे लाल मेरे शीर का असर दिखा देना। भैया अली कहाँ बर्ची की हनी खींची, अली अकबर का कलेजा उलझा, बाप की आगोश बेटे। बाप की आगोश में बेटे का दम निकला। अब हुसैन किस तरह मैयत अकबर उठाए, अल्लाह अकबर, आवाज दी है, कितनी दूर है खैमा गाह। ये बच्चों ने आवाज सुनी या इनकी माओ ने आवाज सुनी? जाओ मेरा आका तना है जवान की मैयत, जाओ तुम लोग जाओ। बच्चे आए और सहारा दिया, बस मैयत लाए खैमे में लिटाई। बस ज़ैनब ने अपनी रेदा बिछा दी। ज़ैनब की रेदा सफ़ेद थी, जब अली अकबर की मैयत लिटाई गई, वो खून से ज़ैनब की रेदा सुर्ख हो गई। बस अकबर, अब कौन? अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम और मोहम्मद इब्ने मुस्लिम, ये मुस्लिम के लाल हैं। दो बच्चे कूफे में, दो करबला में। अब उस माँ से पूछे जिसके चारों बच्चे शहीद हो गए, एक बच्चा गुजर जाता है, माँ की ज़िंदगी पहाड़ बन जाती है। जहाँ चारों बच्चे गुजर गए आगोश खाली। मोहम्मद इब्ने मुस्लिम तो जंग मगलूबा में शहीद हो गए। अब्दुल्ला इब्ने मुस्लिम आए, मैदान में जिहाद किया, तीन हमले किए हैं, 97 लोगों को वासले जहन्नम किया है। तीन हमले, तीन दिन की प्यास में। मुस्लिम के बेटे, अकील के पोते। बगबार दौरान जंग आपकी हथेली जो थी वो पेशानी पर चली गई। ब किसी ने वो तीर मारा, यह हथेली चुभ गई। अल्लाह अकबर, अब कैसे जिहाद करते? अब घोड़े पर संभल ना सके। आवाज देते, हुसैन पहुंचे, भतीजे की मैयत लाए। 9 जिलहिज को मुस्लिम की शहादत, 10 को बच्चों को, 11 को ये काफिला चला है। और जब कूफे में पहुंचा है ना, तो अभी दारुल इमारा पर सरे मुस्लिम लटक रहा था। देखिए ये सितम। बस सकीना ने देख लिया। अब सकीना जनाब ज़ैनब से पूछने लगी, ए फूफी अम्मा, ये किस शहीद का लाशा है? ये तो बड़ा मजलूम लगता है, ये तो उसके बाबा ऐसा बेकस लग रहा है।
پھوپھی اماں اس سے تو بوئے خرابت آتی ہے. بس جناب مسلم نے جناب زینب کو سلام کہا اور ادھر بیمار زنجیر سنبھالے بڑھا اور جناب مسلم کو سلام علیکہ. بس زوجہ مسلم سمجھ گئی میرے والی کی میت ہے. وہ دار العمارہ کے نیچے بیٹھ جاتی ہے اور فریاد کیا کرتی ہے, اللہ اکبر, صاحب میں خستہ حال فلک کی ستائی ہوں, صاحب تمہارے سامنے فریاد لائی ہوں, بچوں کو کھو کے دشت مصیبت سے آئی ہوں, عباس کی بہن ہوں علی کی میں جائی ہوں, تم جس سے خوش ہوئے وہی سامان کر دیا, بچوں کو میں نے شاہ پہ قربان. بس سنیے اب عجیب سوال کرتی ہے. اب سوال نہ سنیے گا, اپنے غیرت دار زوجہ سے شوہر سے سوال کر رہی ہے. ایک زوجہ کہتی, صاحب یہاں جو لائے تھے وہ لال کیا ہوئے, وہ خستہ تن وہ مسترب الحال کیا ہوئے, محنت ہوئی تھی جن پہ مہو سال کیا ہوئے, وہ دونوں میرے صاحب اقبال کیا ہوئے, چاروں کو تم لیے ہو ہمارا کوئی نہیں, اماں کی زندگی کا سہارا. اب سلسلہ اور بڑھا. اب جعفر ابن عقیل جناب مسلم شہید کوفے میں اور بچے کربلا میں, جعفر ابن عقیل آئے, امام سے اجازت لی گئے, وہی انداز تیور بہادری تنگ کیا, دشمن کی فوج کو ہلاک کیا. اس کے بعد کون؟ عبد الرحمن ابن عقیل, جناب عقیل کے دوسرے بیٹے. یہ سلسلہ جاری ہے. یہ بھی گئے, انہوں نے بھی جہاد شاندار کیا. وہ محمد ابن سعید ابن عقیل, سب بیٹے عقیل کے قربان ہو گئے راہ اکبر. یہ ایمان عقیل, یہ کردار عقیل. سب سے زیادہ اگر لہو بہا ہے تو ابو طالب کا لہو بہا ہے. اللہ اکبر, آج اسلام کی رگوں میں ابو طالب کا خون دوڑ رہا ہے. سب اولاد ابو طالب تھے. محمد ابن سعید کے بعد اب سلسلہ بدلا. اب آپ سنیے گا کون؟ اب اول محمد ہے, زینب کے گود کے پالے. شب عاشور, زینب جسے اپنے زانوں پہ بٹھائے ہیں, انگلیوں سے بالوں میں کنگھی کر رہی ہے اور کہتی جاتی ہے, میرے بچوں, اے میرے گود کے پالو لو نہالو, کل صبح شہادت ہے, سب سے پہلے اپنی جان دینا. لیکن زینب کو شرمندہ نہ کرنا, میرے بچوں تم کمسن ہو, بھوکے ہو, پیاسے ہو, فوج آزاد کثیر ہے. جب ماں کی تقریر سن چکے تو بچوں نے اپنی باہیں ماں کی گردن میں ڈالی, اے اماں ذرا صبح ہو تو ہونے دیجئے, وہ جنگ کروں گا جس کی مثال نہ ملے گی. اے اماں ہم کمسن ہیں, بھوکے ہیں, پیاسے ہیں, فوج آزاد کثیر ہے, مگر اماں ہماری رگوں میں آپ کا شیر ہے. اے اماں ہم عبداللہ کے بیٹے ہیں, ہم جعفر کے پوتے ہیں, ہم علی کے نواسے ہیں, حسین و عباس کے بھانجے ہیں. صبح ہوئی, بچے مچلے ہیں, اماں جان چلیے ماموں جان کے پاس لے چلیے, ہمیں بھی ایک قلم دلائیے. میرے بھی دادا جعفر تھے, جعفر طیار. زینب آئی بچوں کو لے کے, بھیا یہ شہادت کے لیے مچلے ہوئے ہیں. حسین نے جگر کے ٹکڑوں کو اجازت دی, دونوں چاند چلے فوج کی جانب, شام کی فوج کی جانب. ایک بھائی دوسرے بھائی سے کہہ رہا, ادھر حملہ کرو, ادھر حملہ کرو, قیامت کی جنگ. فوج کہن میں اضطراب ہو گیا, ان کمسن بچوں پر کیسے قابو پایا جائے. اللہ اکبر, اگر ایک بھائی دوسرے بھائی کے ساتھ اب تک ساتھ ساتھ لڑتے رہے تو
तो मुश्किल है, इन्हें अलग कर दिया जाए। बस इधर दोनों को अलग करना था, दोनों चांद शाम की फौज के गहन में आ गए। अब घोड़ों पौनों मोहम्मद नज़र ना आए। अब्बास हुसैन कहते हैं अब्बास गज़ब हो गया और लो मोहम्मद नज़र नहीं आ रहे। इतने में आवाज़ दी इधर से अब्बास बड़े उधर से हुसैन, एक की लाश अब्बास लाए एक की लाश हुसैन। खैमे में लिटाई गई, बीबियों ने हल्का किया, मातम शुरू कर दिया। सुन लीजिए चल जुमले, बीबियों ने मातम शुरू किया, अभी अली की लाडली नजर नहीं आ रही है। एक बार जैनब आई आगे बढ़ी, बीबियां समझी शायद जैनब औनो मोहम्मद के लाशों पर गिनने जा रही है, ये नहीं मालूम ये जैनब है, अली की बेटी है, अब्बास की बहन है, लहू है, करबला की शेर दिल खातून है। यहाँ ही आगे बढ़ी, लाशों के दरमियान जगह बना दी और खाके करबला पर पेशानी रख दी, कहा पालने वाले तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने कनीज का हदिया कबूल किया। अल्लाह अकबर। अब जब मामता तड़पी तो कभी औन के रुखसार का बोसा, कभी मोहम्मद की जुल्फों का बोसा। ए मेरे बच्चों क्या रात के जागे हो, ए बच्चों उठो बोल क्यों नहीं रहे, ए बच्चों इस घर की तहजीब नहीं है, बीबियाँ कम से तुम्हें बुला रही हैं, अरे कम से कम उठ के तस्लीम करो। अब जैनब तड़प रही है, इधर अब्बास हुसैन लाशें लेके चले, ए भैया ज़रा ठहर जानिए, ज़रा जी भर के इन पर हमें कुर्बान होने दीजिए, अभी मैंने मातम इनका नहीं किया। कहा जाओ अब जाओ वादी गुर्बत के मुसाफिर बच्चो, सदके अम्मा हो खुदा हाफिज़ो नाज़िर। अब और सख मंजिल, कौन जाने हसन तश्ना दहन कासिम गुल पाए रहन। कासिम को इजाजत नहीं मिल रही है, कासिम रो रहे हैं। मौला ने शब आशूर फरमाया सब शहीद हो जाएंगे, यहाँ तक के अली असगर भी शहीद हो जाएंगे। बकासिम की आंखों में आंसू आ गए, उठे का मौला का इन जालिमों की इतनी हिम्मत पड़ेगी खैमे में आ जाएंगे? कहा नहीं, मेरे हाथों पे शहीद होगा। कासिम का नाम लाया, रो रहे कासिम। मैमना हबीब इब्न मज़ाहिर मैसरा ज़ुहर क़ैन कल्ब लश्कर अकबर अलमबरदार अब्बास, कासिम का नाम लाया फिर कासिम रोए। अब्बास ने बढ़ के कलेजे से लगाया, मेरे लाल तू मेरे साथ रहना। सुबह हो गई, लाशों पे लाशें चचला रहे हैं, कासिम को इजाज़त ना मिली, गिरिया बढ़ता जा रहा। एक बार रोते हुए खैमे में पहुँचे, मम्मी फरवा पूछती कासिम ये बेटा तुम अभी तक गए नहीं? अम्मा जान माँ ज़रा चचा जान से सिफारिश कर दीजिए। मैं अजीब जुमला में फरमाया, ये बेटा अब जा तो रहे वापस ना आना। बस ये सुनना था कासिम और तड़प गए। अब आंसू के कतरे बाजुओं पे गिरे, बाबा की वसीयत याद आ गई, तावीज़ लेके आगे बढ़े। अब हुसैन कासिम को रोक ना सके, अब कासिम के आंखों में आंसू नहीं लबों पर तबस्सुम है। इजाज़त दी वक्त रुखसत, चचा भतीजे इतना गले मिल के रोए कि गश खा के गिर गए। गश से फाका हुआ घोड़े बैठा रहा, एक बार कासिम का गरेबान चाक किया। कासिम ने कहा चचा ये गरेबान क्यों चाक? का अरब का दस्तूर होता बेटा, जब कोई यतीम होता है ना तो उसका गरेबान चाक किया। ए बेटा तुम इतने हसीन व जमील हो, अगर तुम्हारी सूरत पर कोई रम लगाए तो मैं यतीम समझ के छोड़ दे। 13 साल का सिन है, ज़रा भी नहीं कुर्ता है। रूए अली भी आगे, रूए हसन भी, कासिम पहुँचे, रजत पड़ी, शानदार हमला किया। बड़े बड़े नामवर पहलवानों को वासिल जहन्नम, अदरक शामी जिसे अपने बहादुरी पे नाज था उसे भी तहे तेज किया। अब फौज घबराई,
एक बार उसने मिल के हमला किया। हाय बाप सोचे 13 साल का बच्चा, 3 दिन का प्यासा तचना दहन व गुल पहन घोड़े पर संभल ना सका। आवाज़ दिया माओद रिकनी, हुसैन इस तरह दौड़े जैसे कोई शेर शिकार के लिए जा रहा हो। फौजों ने जब हालत देखा तो भगदड़ मरी, इधर की फौज उधर हो गई, उधर की फौज इधर हो गई। अल्लाहु अकबर। फिजा में जिस्म के टुकड़े परवाज करने लगे। हुसैन आवाज़ देकर चचा जान इधर आइए, चचा जान इधर आइए, चचा जान इधर आइए। ए अरबाब अदा सुनिए, करबला में 2 लाशें पामाल हुई हैं, एक इमाम हुसैन की, एक कासिम की, बस फर्क तना है दोनों में। इमाम की लाश शहादत के बाद पामाल हुई, कासिम का जिस्म जिंदगी में। हम मौला भतीजे के सराहने पहुंचे, अब लाश उठाएं तो कैसे उठाएं। अरे ये 13 साल के बच्चा जिस पर घोड़े दौड़ गए हो, उसके जिस्म के टुकड़े टुकड़े हो गए ना। एबा उतारी, टुकड़ों को इकट्ठा किया, एक गठरी बनाई और पुष्प पर रखी और खैमे का रुख किया। ए उम्मे फरवा आओ, तुम्हारा कासिम आ गया। जब माँ आई, जब चचा को खाली हाथ देखा, तड़प के रोने लगी। हुसैन ने वो गठरी दे दी, माँ तड़पी है मेरे लाल। अब अबी बकर इब्ने हसन, इमाम हसन के दूसरे बेटे आए, चचा से इजाज़त ली। इजाज़त लेने के बाद गए मैदान में, जिहाद किया। आवाज़ दी आपकी गैप से, लाए मैयत खैमे में। हुसैन का काम लाश लाना, ज़ैनब का काम पुरसा देना था। बस अरबाब अज़ाब यहाँ से तरतीब बदली है। अब मोहम्मद इब्ने अली, ये हज़रत अली के बेटे, मोहम्मद हनफिया के भाई हैं। मोहम्मद हनफिया को हुसैन ने मदीने में छोड़ा, इन्हें अपने साथ करबला में लाए। आए मौला से रुख्सत हुए, मैदान ने जिहाद में गए। वही शजाअत बहादुरी हाशमी जलाल, दुश्मनों को वासले जहन्नम किया। एक मंजिल आई, आपने आवाज़ दी, हुसैन आपके भी सराहने गए, इस भाई की भी मैयत लाए। बार बाब अदा अब जिगर थाम के बैठिए। अब उस माँ को सलाम करिए जो मदीने में है, जिसके वफा का जौहर करबला में खुल रहा। समझ गए कौन? उम्मुल बनीन, मादर अब्बास। इसने चारों शेर को करबला के जंगल के लिए पाला था। अल्लाहु अकबर। क्या तालीम थी? तुम गुलाम हो, ये आका हैं। शहजादों, मैं कनीज बन के आई हूँ, माँ बन के नहीं आई। अल्लाहु अकबर। ये कारनामा है उम्मुल बनीन का। अब कौन? अब्दुल्ला इब्ने अली, ये उम्मुल बनीन के बेटे हैं, अली के लाडले हैं, अब्बास के भाई हैं। भाई से भाई जुदा हो रहा है। इनकी तामीर में अली का खून है, उम्मुल बनीन का शीर है। माँ के शीर ने वफा बख्शी, बाप के खून ने शजात। अब उस्मान इब्ने अली, लीजिए उम्मुल बनीन के दूसरे बेटे, अब्बास के दूसरे भाई, हुसैन से इजाज़त ले रहे हैं। अरबाब अज़ा, उस्मान इब्ने अली के बाद उम्मुल बनीन के सबसे छोटे बेटे, अब्बास के सबसे छोटे बेटे भाई जाफर इब्ने अली, बस अरबाब अज़ा। ये तीनों भाई अब्बास दाग उठा चुके। बस अज़ादारो, अब ज़रा तरतीब बदलेगी, अब शबीह ताबूत की ज़ारत ना करिएगा। अभी मैंने कहा था ना, ये करबला में 2 लाशें पामाल हुई, और करबला में 2 लाशें उठी भी नहीं।
एक लाश अब्बास की नहीं उठी और एक हुसैन की नहीं उठी। अब्बास की लाश वसीयत की थी हुसैन से, आका मेरी लाश खैमे में न ले जाइएगा, और हुसैन के लाश कोई उठाने वाला ना था। अल्लाह अकबर। अब जब सब शहीद हो गए, देखिए अब जिसकी लाश नहीं उठाई तो उसका क्या उठाते, अलम उठाते, अलम उसका उठता है। अब्बास के अलम के नीचे दो फरिश्ते हक से मुअय्यन हैं। आज दुआ मांग लीजिए, मन्नतें मांग लीजिए, सकीना का वास्ता, ज़ैनब की लूटी रेदा का वास्ता, दे के मांगिए, देखिए सारी दुआएं कबूल होती। दिल से मांगिए खुलूस के साथ, हुक्म है कि मैं जो दुआ मांगी जाए अब्बास के ज़ेर आलम मेरी बारगाह तक पहुंचाई जाए। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ये उसका आलम है। और देखिए आलम निकले तो बोसा लीजिएगा, हाथों से न लीजिएगा निगाहों से। एक जुमला कहूँ, ये उसका आलम है जिसके शाने कलम हो चुके हैं। सुन लीजिए, रो लीजिए, अब्बास का मातम कर लीजिए। आज मादर अब्बास भी बैठी होगी यहाँ, अपने लाल की वफादारी के साथ सुन रही होगी। हुसैन खुद होंगे, अली भी होंगे, और क्या अजब के जहाँ सकीना भी बैठी होगी अपने चचा के मोहब्बत। आज भी मशके सकीना आलम में आवेदा। जब सब शहीद हो गए, चंद जुमले सुनिए। एक बार अब्बास आए आका की खिदमत में, मौला अब तो दिल सीने में तंगी कर रहा है। हुसैन समझ गए, अब्बास जाना चाहते हो, जाओ, तुम्हारे कानों में बच्चों की अलतश की आवाज़ आ रही है, जाओ मगर पानी की सबील करते जाओ। देखिए अलम्बरदार लश्कर है अल्लाह। अब आप इंसाफ से पूछ बताइए कि सबसे ज़्यादा जिहाद का हक करबला में किसको था, और तलवार चलाने का हक अब्बास को था, और सबसे ज़्यादा हुसैन ने किसको पाबंद बनाया, अब्बास को सबसे ज़्यादा पा। ये आलम और मश्क नहीं है, वफा की दोहरी जंजीरें हैं। अल्लाह अकबर। अब्बास खैमे में आए, सकीना ने सूखी हुई मश्क दी छोटे छोटे हाथों से, इस ख्याल के साथ कि अब तो अब्बास मश्क मांग रहे हैं। अब्बास खैमे से निकले, ज़ैनब ने बीवियों को बुलाया, कहा ये बीवियों, मैंने तुम्हारे पर्दे की जिम्मेदारी ली थी ना, अब ज़ैनब उस जिम्मेदारी से बरी हो रही है, जिसके सहारे ली थी अब वो मेरा शेर जा रहा। अल्लाह, रो लीजिए, आंसू बहा लीजिए, तो खुदा सलामत रखे इन आज़ादारों को, मारे लहा इनके आवाज़ों पर रखे, इनको हौसला दे, ताकत दे, सेहत दे, इत्तेसादी हालत रुक बर बाबे का चंद जुमले। अब्बास मश्क लेके गए, हमने कहा ना कि देखिए फुरात से खैमा गाह कितनी दूर है, और वहाँ से वहाँ तक फौज बिछी है। अब्बास तन्हा जा रहे हैं, तलवार भी नहीं है, एक छोटा नायजा लिए है अब्बास। अब ये हैबते अब्बास है कि फौज का दिल कांप रहा, अब्बास को देख करके क्या हैबत, और फुरात पर कब्जा किया। कैसे किया ये अब्बास का दिल जानता है, नायजे अब्बास की तरफ, तलवारें अब्बास की तरफ, और उसके बाद कब्जा करना, और अब मश्क भरना, और के बाद ऊपर आना, और मंजिल सख्त, बुलंदी से नीचे जाना आसान मगर नसीब से ऊपर आना बड़ा मुश्किल है। और मश्क लेके आ रहे हैं, मश्क भर रही पानी में, और घोड़े पर सवार भी हैं अब्बास, और फौजों की ताकत है कि इन्हें पानी लेने ना दिया जाए। अब्बास कब्जा कर चुके, अब्बास घोड़े पर बैठे, अलम बुलंद किया, उठ उठ के खैमागाह देख रहे हैं कितनी दूर है, इधर सकीना
प्यासे बच्चों को लिए बैठी है। खाली कूजे सूखे कूजे, अलम बढ़ रहा है, बच्चों का दिल बढ़ रहा है। सकीना तसल्ली दे रही, देखो बच्चों न घबराओ, वो मेरे चचा आ रहे हैं, पहले तुम्हें सैराब कर लूँगी तो मैं पानी पीऊँगी। एक बार अलम नजरों से उझल हुआ, सकीना का दिल धड़का, दुआ के लिए हाथ बुलंद के बारे ला, मेरा सक्का सलामत रहे। फिर अलम बुलंद हुआ, फिर दिल ठहरा। अब जो अलम नजरों से उझल हुआ तो अलम दिखाई ना दिया। अब्बास के दोनों शाने कलम, अब्बास की कोशिश है पानी फुरात तक पहुँचे। एक बार दरिया का रुख फिर मोड़ दिया, अब वो मशके सकीना पर तीर लगा। अल्लाहु अकबर, कहूने अरमाने वफा बहा। अब्बास ने जहाद न किया, अब्बास का दिल न टूटा, तलवार न चलाई, दिल न टूटा। दिल कब टूटा? जब मशके सकीना पर तीर लग गया। अब सकीना ने क्या देखा? बाबा कमर पकड़े हुए दरिया की तरफ जा रहे हैं। बच्ची समझ गई, शायद मेरे अब चचा नहीं थे। मश का तस्मा दांतों में था, अब्बास आवाज़ देते तो कैसे। बहुसैन कुछ दूर बढ़े कि अब्बास का बायां शाला मिला, गोद में लिया, और आगे बढ़े दाहिना शाला लिया। दोनों शाने हुसैन की आगोश में, ए अरबाब अज़ा, आज दोनों शाने हुसैन की आगोश में, कल यही दोनों कटे बाजू फातिमा की आगोश में मैदान हशर में होंगे, जो हमारी शफाअत के लिए लाए। बच्चन जुमले सुनिए, हुसैन भाई के सराहने पहुंच गए, जानू पे सर रखा, अब्बास आंखें खोलो, ये आका बेदबी माफ हो, अब तो हाथ भी नहीं कि तस्लीम उठे, इतना लहू के दिखाई नहीं दे रहा है। हुसैन ने रुमाल से लहू पोंछा, कुरान वफा ने कुरान इमामत की ज्यारत की। हुसैन ने एक जुमला फरमाया, ए अब्बास कोई वसीयत है? हुसैन पूरी करेगा। कहा बस आका मेरी लाश खैमे में न ले जाइएगा। सुन लिए, जाकिरीन यही पढ़ते, सकीना से शर्मिंदगी थी, ये भी वजह है, इसके अलावा और वजह। अब्बास जितने बड़े वफादार बुर्दबार शजा बहादुर मजलूम, उतने ही अब्बास आलिम भी थे। अब्बास के इल्म में था कि मेरी लाश तो आका खैमे में ले जाए, मगर आका की लाश कोई उठाने वाला ना रहेगा, इसलिए आका मेरी लाश ना ले जाइए। दूसरी वजह यह थी कि जब अब्बास घोड़े से गिरे तो शिम्र ने कहा, जिसे जिसे अली का इंतकाम लेना है ले ले, अरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए गए। यही वजह जो दो रकाबा घोड़े पर सवार होता था, करबला में जाइए तावीज़ कब्र इतना मुख्तसर है, आका मेरी मैयत किस लायक ना हो गएगी, कैसे ले जाइए। बहुसैन ने खून भरा परचम लिया, खैमे में आए ज़ैनब ये अलम रख दो, अब अलमदार बाकी। बस अरबाब अब कोई नहीं है इस माँ मजमे में, माँ बहनें भी हैं, आगोश में बच्चे भी हैं, अपनी आगोश संभालें। मैं भी एहसास होता फिजा में कोई माँ अपने लाल को झूला झूला रही है। अब हुसैन हलमिन नासरिन इंसुरल्लाह की सदा बुलंद कर रहे हैं, अल्लाह अकबर। यह खब इस्तगासा
अली असगर ने सुना, अपने को झूले से गिराया, अहले हरम में गिरिया बरपा हुआ। बहुसैन खैमे में आए, कहा बहन रोने क्या सबब? कहा भैया जब से आपने इस्तगासा बुलंद किया है, अली असगर अपने को संभाल ना सके। बस सोचिए अरबाब अज़ा, ये तपता मैदान रेगिस्तान, करबला का बंद धूप, ये कमसनी, ये तशनगी, ये नाजुक दहनी, ये गुलबदनी अली असगर के लिए काफ़ी थी। नाहक तूने हुरमुला तीर चलाया। बच्चे को हुसैन ने लिया और खैमे से निकले। बच्चे को लिए घर से जो निकले शहे वाला, निकला न कभी घर से तब वो हंसलियों वाला, थी धूप में गर्मी के हरन होता था काला, दामा ने एबा चेहरे फरजंद पे डाला, हर गाम पे दामन की हवा देते थे शब्बीर, रोता था तो छाती से लगा लेते थे। चंद जुमले सुनिए। हुसैन आए मैदान में, हाथों पे बुलंद किया, सवाल आप किया। ये सवाल आप नहीं है, हुसैन हमेशा के लिए हुज्जत तमाम कर रहे, ताकि ये कोई ना कह सके चलिए असगर के लिए पानी मांगते तो मिल जाता है। और यही वो मौका है कि जहां हुसैन ने आपको याद किया। करबला में दो तीन मौके पर आपको याद किया। क्या याद किया? ए मेरे शियो, काश तुम होते उस वक्त देखते कि मैं अपने बच्चे के लिए किस तरह फौज से पानी मांग रहा। रो लीजिए बस, जितना आंसू है आज गिरा दीजिए। फिर इमाम अली असगर तेरे मुखातिब होते हैं, ये बेटा तुम भी तो हुज्जत खुदा हो। ये सुनना था कि सूखी जबान खुश्क होंठों में फिराई, फौज में गिरिया बरपा हो गया। उधर उमर साद आगे बढ़ा, उर्मला कहता अख्तल कलामल हुसैन, उसने चिल्ले से तीर निकाला, कमान में छोड़ा। इधर हुसैन की आंख देख रही कि तीर चल रहा है, इधर बाप के हाथों पे अली असगर भी कितना मुतमईन है। अगर तीर निशाने से ख़ता कर जाता तो अली असगर में जुम्बिश होती। निशाने पर बैठना इस बात की दलील है कि जैसे साबित कदम हुसैन है, हाथों पर बाप के अली असगर भी है। तीर चला, बच्चे ने मुस्कुरा के गर्दन पेश कर दी, तीर का इस्तकबाल किया। एक जुमला सुनिए रोने के लिए, अली असगर का कद कम था और तीर का कद अली असगर से बड़ा। बच्चा बाप के हाथों पे मुल्कलिब हो गया। हुसैन का बाजू जख्मी, अली असगर का गला। मालूम होता है इमाम ने तीर का सारा जोर अपने बाजू पर रोक लिया, नहीं तो नन्ना गला कट के फिजाओं में परवाज कर। अब इनका रासमा को है राजी समी नहीं, असगर तुम्हारे खूगठे काला कहीं नहीं, हर गुर्बत बेकती हुसैन ने चेहरे पे बेटे का लहूमा, इल्ला लिल्लाहि व इल्ला इलैहि राजिऊन, रजन बेकदाई व तस्लीम ले अमरे, एक खैबर के दर उठाने वाले अली आइए, ज़रा अपने हाथों पे अली असगर की मैयत लीजिए, बताइए वो खैबर का दर वज़नी था, ये 6 महीने का लाशा हुसैन खैमे में लाए, रबाब समझे मेरा लाल पानी पी के आ गया, अब जब माँ ने देखा तो मरसिया पढ़ा, ये मेरे लाल इस दिन के बच्चे भी नहीं। चले इमाम उमम ले के लाशाए असगर, पसंद करके लहज की जगह बदी दैतर, बनाई छोटी सी एक कब्र बादले मुस्तर,
سپرد کر کے تہے خاک اپنا نور نظر، لہت کے پاس شاہ مشرقین بیٹھ گئے، زمین کو سونپ کے لا شاہ حسین بھائی. بس ایک بچے کا کارنامہ اور سنیے، عبداللہ ابن حسن، دیکھیے کربلا کے بچے، یہ در خیمہ پر بیٹھا تھا اور دیکھ رہا تھا کہ میرے چچا پر ظالم حملہ کر رہا ہے. دوڑتا ہوا گیا، دونوں اپنے بازو کو بڑھا دیا، تلوار سے دونوں ہاتھ قلم ہو گئے، پھر ہرمولا نے تیر مارا سینے پر لگا، حسین کے سینے بچہ شہید. بس ارباب ایسا، اب سناٹا ہے، اداسی مایوسی، لاوارسی، کربلا کا بن، نرغیادہ، یتیم بچے، رانڈے، بیوائیں، تنہا حسین ہے. نہ کوئی یاور الناصر، نہ مونس و غمخار، نہ کوئی حاجب و دربان، نہ خدمتگار. اجڑ گیا وہ گلستان، خزاں ہوئی وہ بہار، نہ پیدلوں کی صفیں ہیں، نہ مرکبوں کی قطار. مقام ہو کا جدھر بھی نگاہ مڑتی ہے، حضور کے در دولت پہ خار. اب کوئی نہیں، اب تنہا حسین، بس آخری رخصت ہے، تشنا دہن، بے کفن، غریب المہمان. اے میرے مہمان حسین، اے حور کی خطائیں بخشوانے والے، ہم مزاداروں کی بھی خطائیں بخش دیجیے. مولا حضرت گریہ رہ گئی، اے مولا جی بھر کے ماتم نہ کر سکے، اے مولا کچھ خدمت نہ کر سکی. مولا وعدہ کرتے زندہ رہے تو آئندہ سال پھر فرش عذاب، اے مولا جو کمی ہوئی اسے معاف کر دیجیے گا. علی اکبر کے صدقے میں معاف کر دیجیے، عباس کے صدقے میں معاف کر دیجیے گا. مولا ہمارے آنسوؤں کو قبول کر لیجیے، بس ہمارا نذرانہ آنسوؤں کو قبول کر لیجیے. مار باب ادا حسین کو جناب زینب کہتی ہے، اے بھیا خیمے میں آئیے. حسین خیمے میں آئے، بیبیوں نے حلقہ باندھا، حسین نے سب کو سلام آخر کا. اس کے بعد فضا کو بلاتے ہیں، حسین سن لیجئے، دس منٹ بس. جناب فضا کو بلایا، فضا وہ تبرکات کا سامان لے آؤ. فضا وہ سامان لے کے چلی، زینب کی نظر فضا پر پڑی. فضا کہاں جا رہی ہو، یہ کیا لے جا رہی ہو؟ فضا چھپانا چاہتی ہے، ایک بہن کو ایک بھائی کی شہادت کی خبر کیسے دے. فضا تم صاف صاف کیوں نہیں کہتی ہو کہ میرا ماجایا مجھ سے رخصت ہونے والا ہے؟ جناب زینب فضا کے ساتھ ساتھ ہیں. حسین نے ایک لباس نکالا، وہ کون لباس ہے؟ جو فاطمہ نے کرتا سلا تھا، وہ وہی کرتا حسین نے پہنا. زینب یہ منظر دیکھ رہی تھی، ایک بیگ چاک کرنا شروع کیا. اب زینب برداشت نہ کر، ایک بار بھائی کے گلے کے بوسے لینے شروع. یہ زینب یہ بوسے کے لے رہے، بھیا اماں کی وصیت یاد آ گئی، جب حسین اس لباس میں جائے سب نے، وہ لباس نہیں حسین کا کفن ہے، تو میری طرف سے بوسے لے لینا. حسین لینے کا ذرا ردا ہٹاؤ. حسین نے زینب کے بازوؤں کے بوسے لے لے، یہ زینب ان بازوؤں میں اب رسن بندے گی. بار باب ادا سنیے. پھر حسین سید سجاد کے خیمے میں آئے. کیا سجاد؟ بس آنکھیں کھولو. بیمار نے آنکھیں کھولی، باپ کو پہچان نہ سکا، وصیتیں کی، اور اس کے بعد آپ پھر اس موقع پہ یاد آ گئے. کہا میرے لال، جب قید شام سے چھوٹ کے جانا تو میرے چاہنے والوں کو میرا سلام کہنا، اور کہنا شرط وفا یہ ہے جب ٹھنڈا پانی پئیں تو میری پیاس یاد کریں. یہ آقا اس موقع پر ہمیں یاد کیا جب ہم نہ تھے، آئیے ان غلاموں کا سلام. سن لیجئے،
आए, सकीना को आगोश में लिया, प्यार किया। कहा ज़ैनब मेरी अमानत से खबरदार रहना। देखो ज़ैनब कि जब मेरी शहादत के बाद पानी मैसर हो तो सबसे पहले सकीना को पिलाना। ये मौला और भी बच्चे छोटे छोटे हैं, मगर अब यहाँ से अंदाज़ा लगाइए सकीना कितनी प्यासी है। हुसैन को इस बच्ची की प्यास का कितना एहसास है। वह हुसैन सबसे रुखसत हुए। इस तरह बरामद हुए शेख खैमे के दर से, जिस तरह निकलता हो जनाजा किसी घर। हुसैन दुलदुल के पास आ गए, एक एक को आवाज दे रहे, मेरे शेरो, ए मेरे बहादुरो, ए मेरे नासिरो, कहा। अब तक हुसैन एक एक की मैयत उठाता रहा, क्या हुसैन को घोड़े पर बैठाओगे? नहीं। हुसैन जब के चले बाद दोपहर को, कोई नहीं था जो था मेरे काबे तौसन को। हुसैन चुप के खड़े थे झुकाए गर्दन को, सकीना झाड़ रही थी ये बागे दामन को। नासरा था कोई शाह करबलाई को, फकत बहन ने किया था सवार। भैया इस बहन खिदमत आते जुलजला पर बैठे हुसैन, सुनिए। चंद गाम दुलदुल चला था, एक बार दुलदुल रुक गया। अब मौला का, ए मेरे बचपन के साथी, ए मेरे वफादार जुलजला, क्या तू भी हुसैन का साथ छोड़ देगा? ये हुसैन की आखिरी सवारी है, आखिरी जहमत है, मक्तल सामने है। दुलदुल ने बेजबानी से कहा, मौला मैं जानता हूँ ये आखिरी सवारी, जहमत तमाम, मगर मैं क्या करूँ? देखा सुमो से सकीना लिपटी, ए दुलदला मेरे बाबा को मख्तल में ना ले जा, ए दुलदुल मेरे बाबा को ना ले जा, ए दुलदला मेरे बाबा को ले ले जा। बहु हुसैन रायवार से उतरे, दुलदुल से उतरे। सकीना ने कहा कि बाबा मैं कुछ मांग नहीं रही, ए बाबा मैं पानी नहीं मांगूंगी, बस एक बार जाते जाते अपने सीने पर सुला लीजिए। जमीन गर्म पर हुसैन लेटे, बेटी को सुलाया खुदा हाफिज का। हुसैन मैदान जंग में पहुंच गए, तकरीर की, खुतबा दिया। उसके बाद तीरों की बारिश होने लगी, बस तलवार म्यान से निकाली, शानदार हमला, एक नहीं तीन हमले हुसैन ने किए। अल्लाह, पहला हमला किया तो फौजें वहां भागी जहां अली अकबर की मस्जिद पड़ी थी। हाय हुसैन तड़प गए, तुम कहाँ जा रहे हो? तुमने मेरे नौजवान को मार डाला, मेरी कमर तोड़ दी। दूसरा हमला अब्बास के, जहाँ फरात पर लाशा था, तुमने मेरे शेर को मार डाला है, मेरे कौदवत बाजू छीन लिए। अब ये कह रहे थे कि फौज में इस्तराब हो रहा, हमले पर हमले हुसैन कर रहे हैं। भाई एक बार रात में गैबी की सदा आई, ये कह रहे थे कि आई रसूल हक की सदा, तुम्हारी जुर्रत व हिम्मत के मुस्तफ़ा हो फिदा, जो फर्ज आए ने बेटा करो वो फ़र्ज अदा। हुसैन रोक लो शमशीर आप दार खुदा, वफाए वादा में अब क्या दरंग है बेटा, नमाज असर पढ़ो वक्त तंग है बेटा। बजाय सही तलवार रुकी, भागी हुई फौज सिमटी, कहीं से नैजे, कहीं तलवारें, कहीं शमशीर, कहीं भाले, जिसके पास कुछ न था वो पत्थरों से मार रहा था। सैयदा का लाल खून में डूबा है, हुसैन की पेशानी भी जख्मी है, सर भी जख्मी है, पहलू भी, जिगर भी, कमर भी। हुसैन दाहिनी तरफ झुकना चाहते हैं, उधर से नैजा लगा बाईं तरफ आए, बाईं तरफ झुकना चाहा, किसी नैजे ने मारा। अरे नैलू से गाबता हुआ खंजर से है गजब, निकली रेकाब पाए मुताहर से है गजब, गश में झुके अमामा गिरा सर से है गजब, गिरते हैं अब हुसैन फरश पर से है गजब, कुरान रेले जी से सरे फर्श गिर पड़ा, दीवार काबा बैठ गई। हुसैन आ गए, सलाम करते मामे समान, सलाम उस शहीद जिसका जिस्म जमीन पर है, घोड़े की दीन पर है, सजदे में पेशानी रख दी। शिमर खंजर लेके बढ़ा, कुंद कर रहा है,
एक नहीं सात दरबे मारी हैं। जब भर मारी, पहली दरब का या नाना मदद को आई है, दूसरी दरब या बाबा, तीसरी का या भैया हसन, चौथी का या बात मजहरा, व आखिरी दरब हुसैन ने कहा अब्बास अब्बास अब्बास। जद अपने जद का पुरसा लीजिए, मौला को कमे हो माफ फरमाइएगा। ये दिल को दुखाते हैं बहतर के जनाजे, हर साल जो आते हैं बहतर जनाजे, आंखों से भी अश्कों की रवानी नहीं रुकी, हम जब भी उठाते हैं बहतर के जनाजे, बाईस सफर को जो उठाते हैं अजादार, ता देर रुलाते हैं बहतर के जनाजे, फिर दोस से आ जाती हैं रोती हुई बीबी, जहरा को बुलाते हैं बहतर के जनाजे, ताबूतों के हमरा बहतर जो आलम है, तारीख बताते हैं बहतर के जनाजे, हर साल जो आते हैं बहतर
के जनाजे प्यासों के लिए रोइए, दिल खो लिखे खुर्शीद परदेस से आते हैं बहुत के जनाजे हर साल जो आते हैं बहत्तर के जनाजे महफूज ये लगता शहीदा जो हुए हैं जब दफन को जाते हैं बहत्तर के जनाजे हर साल जो आते हैं बहत्तर के जनाजे ये दिल को दुखाते हैं बहत्तर के जनाजे हर साल जो आते हैं बहत्तर के जनाजे हर साल जो आते हैं बहत्तर के जनाजे।